9 मई 2025। टाइम हो रहा है अभी 10 PM। काबिन बेटा बहुत रिव्यू कर रहा है। 9 मई 2025। देखो तो कपड़ा को हाथ। 9 मई 2025। कामिन बेटा गिजू कर रहा है, गुस्सा कर रहे हैं। नाइन में 2025। कामिन बेटा गुस्सा हो रहा है। अच्छी कामिन गुस्सा हो रहा है। अच्छी कामिन बहुत गुस्सा हो रहा है। क्या हो गया अच्छी कामिन? क्या गुस्सा है? 9 मई 2025। अच्छी कामिन बहुत गुस्सा हो रहा है। चार्जर खा गया मेरा चार्जर कहाँ ले गया ना बहुत देर से 9 मई 2025। अच्छी कामिन थोड़ा सा गुस्सा शांति हो गया। फ्राइडे 9 मई 2025। टाइम हो रहा है 10 PM। अच्छी कामिन थोड़ा गुस्सा होकर शांति हो गया। मोबाइल में देख रहा है। चार्जिंग करेगा फोन का ना चार्जिंग बाबा अच्छी कामिन थोड़ा गुस्सा हो रहा है। फिर मोबाइल को देख के शांति हो रहा है। हमको देख के शांति हो रहा है। नहीं तो रोने के लिए वो रेडी हो रहा है, गुस्सा करने के लिए। अच्छी कामिन, क्या हो गया अच्छी कामिन को? क्या हो गया? हो गया ना? नहीं पहचान का है जल अभी कर खिलाएगा ना जल लगे अब सुखाना के लिए पका रहा है बदन में खाली है ना जल डाल लगे आदत ये अच्छी कामिन क्या? गिजू शुरू
मोबाइल का गेम बैक कवर को देख रहे हैं ना, कलरफुल फुल है बोल के ना, क्या सोच रहे हैं ना।